Hello friends, I am Anish and I welcome you all to Sutra Academy. We already have discussed various important topics of mathematics in our previous videos. Today we are continuing the process and going to complete another very important topic, and that is problem of age. Friends, mathematics is quite complex, but we also know that it is logical and interesting. Thus, there are several ways to solve complex equation in an easy way. So, without wasting a single second, let's start the topic problem of age. आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने एज का एक क्वेश्चन लिया है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड दिस वाज आस्क्ड इन बैंक पीओ 2010. द क्वेश्चन इज द रेशियो ऑफ द एजेस ऑफ टीना एंड राकेश इज 9:10. यानी कि ये जिस एज की बात हो रही है वो अभी की बात हो रही है. इसमें कहीं नहीं लिखा कि पहले 5 साल पहले या 5 साल बाद. ये प्रेजेंट एज की बात हो रही है. आगे कंटिन्यू है क्वेश्चन. 10 years ago. अगो का मतलब है पहले. जब कभी भी आपको ऐसा दिखे अगो या फिर आफ्टर, तो अगो का मतलब है आपका बैक, यानी कि आप उसमें माइनस करेंगे एज में, और आफ्टर आएगा तो आप उसमें ऐड करेंगे. द रेशियो ऑफ देयर एजेस वॉज 4:5. यानी कि 10 साल पहले उनकी एज का जो रेशियो था वो 4:5 था, जबकि अभी कितना है 9:10 है. ठीक है, आपके पास दो अलग अलग रेशियो आ गए. इनको कैसे यूज करना है मैं आपको बताता हूँ. व्हाट इज द प्रेजेंट एज ऑफ राकेश. अब ये जो यहाँ तक के क्वेश्चन का आपको काम है, क्योंकि इसी से आप इक्वेशन बना करके जितने भी लोगों की बात चल रही है, जैसे टीना और राकेश की बात चल रही है, तो हम क्या करेंगे, इनके एज निकाल लेंगे. और जो इसके आगे का क्वेश्चन है दैट वेरीज, वो अलग अलग ढंग से आपसे पूछा जा सकता है. उसका तरीका हो सकता है जैसे कि प्रेजेंट में राकेश का एज क्या है, या 4 साल बाद उसका एज कितना होगा, या फिर प्रेजेंट में राकेश और टीना का जो एज है उसमें डिफरेंस कितना है, या दोनों का ऐड करके कितना होगा. ऐसे बहुत सारे तरह से क्वेश्चन बनते हैं. फिलहाल हमारे पास बहुत सिंपल क्वेश्चन है. राकेश का एज निकालना है. क्वेश्चन बैंक पीओ में पूछा गया है तो इंपॉर्टेंट है. सबसे पहले आपके पास में सबसे पहला यहाँ पे नाम किसका लिखा है, टीना का. यानी कि 9 रेशियो जो है वो टीना का बता रखा है, और राकेश का जो है वो 10 बता रखा है. रेशियो वाले क्वेश्चन में आपको ज्यादा कुछ नहीं करना, सिर्फ आप 9:10 है तो आप 9x एंड 10x ले लेंगे. तो 9x हो जाएगा आपका टीना का एज, और राकेश का एज हो जाएगा आपका 10. अब उसने आगे क्या क्वेश्चन में कंटिन्यू किया कि 10 years ago, यानी कि 10 साल पहले. तो पहले का मतलब है कि उनके एज में आप माइनस करेंगे. तो हमने क्या किया, टीना के भी एज में 10 साल माइनस कर दिया, और राकेश के भी एज में क्या किया, 10 years माइनस कर दिया. यानी 10 साल बाद का एज ये हो गया. अगर मैं अभी की बात करता तो उनका एज क्या होता, 9x/10x होता. लेकिन अब मैंने किसकी बात की है, 10 years बिफोर, और तब उनका रेशियो क्या था, तो हमें आगे दे रखा है 4:5. तो मैंने यहाँ पर लिख दिया 4:5. इसको आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर लेंगे, बड़ी आसानी से आपका आंसर आ जाएगा. यानी कि x की वैल्यू आपकी 2 आ जाएगी. मैं हल्का सा आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ. ये क्रॉस मल्टीप्लाई होता है. ये पहले इन दोनों से मल्टीप्लाई होगा, फिर ये इन दोनों से मल्टीप्लाई होगा, वो ये स्टेप है. फिर आप x को एक साइड कर लेंगे, नंबर्स को एक साइड कर लेंगे, और x की वैल्यू निकाल लेंगे. अब हम बात करते हैं रेशियो की. अब यहाँ पर सिर्फ राकेश का पूछा है, मैंने आपको टीना का भी बता दिया. इन केस टीना का पूछा जाए तो x की जगह आपको बस उसकी वैल्यू पुट करनी है और इनको मल्टीप्लाई कर लेना है. तो ये वाली जो एज आई 18 ईयर्स, ये कब की एज आई है, तो ये एज आई है आपकी अभी की. क्योंकि अभी ये वाला जो था वो प्रेजेंट एज का रेशियो है 9x एंड 10x, और हमारे को प्रेजेंट एज की बात की है. तो प्रेजेंट में टीना का जो एज है वो 18 ईयर्स हो गया, और राकेश का जो एज है वो कितना हो जाएगा, 20 ईयर्स हो जाएगा. और यही हमसे पूछा गया है, और यही इसका आंसर भी है. ठीक है, तो ये बहुत ही सिंपल होता है. इसी क्वेश्चन पे बेस्ड एक और क्वेश्चन है. द रेशियो ऑफ प्रेजेंट एजेस ऑफ ए मदर एंड हर डॉटर इज 7:1. मदर डॉटर का जो एज का रेशियो है प्रेजेंट में वो 7:1 दे रखा है. 4 years ago, यानी कि 4 साल पहले, द रेशियो ऑफ देयर एजेस वॉज 19:1. यानी कि 4 साल पहले उनका जो रेशियो था वो 19:1 था. तो मदर्स का जो व्हाट विल बी द मदर्स एज 4 years फ्रॉम नाउ, यानी मदर का एज अभी से 4 साल बाद क्या होगा. ये क्वेश्चन आपका होमवर्क नंबर 1 है. आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और कमेंट बॉक्स में आप इसका आंसर भी लिखेंगे. मैं आपको बताऊंगा कि आपका आंसर सही है या गलत है. मैं इसमें कोई ऑप्शन नहीं दे रहा, क्योंकि मैं जानता हूं आप लोग बहुत आसानी से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेने वाले हैं. ठीक है, ये क्वेश्चन इसी की तरह है. थोड़ा सा मैं आपको हिंट देता हूं. यहां तक सॉल्यूशन तो दोनों का सेम आएगा, जैसे ऊपर वाले का था नीचे का भी हो गया. अब जो प्रेजेंट एज उसकी आएगी उसमें आपको सिर्फ 4 ऐड कर देना है, क्योंकि यहाँ पर बोला है 4 years फ्रॉम नाउ, अभी से 4 साल बाद. ठीक है, तो ये क्वेश्चन आप कर लीजिएगा. और इसी तरह से
बाकी के भी एज के क्वेश्चन हैं और वो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, खाली ट्रिक समझना है आपको, क्वेश्चन का कंसेप्ट समझना है और आंसर निकाल लेना है। तो चलिए चलते हैं अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा सेकंड क्वेश्चन है द एज ऑफ ए मदर टुडे इज थ्राइस ऑफ हर डॉटर, यानी कि जो मदर का एज है वो डॉटर से 3 गुना है, थ्राइस। आफ्टर 12 years द एज ऑफ द मदर विल बी ट्वाइस दैट ऑफ हर डॉटर, यानी कि आज से 12 साल बाद उसकी माँ का जो एज है वो 2 गुना हो जाएगा उसकी डॉटर के एज से। व्हाट विल बी द प्रेजेंट एज ऑफ द डॉटर। आपको बहुत ध्यान से क्वेश्चन 2 बार पढ़ना है और फिर भी ना समझ में आए तो 3 बार पढ़ना है। आपको क्वेश्चन में सारी चीजें बता दी गई हैं और डॉटर का एज पूछा गया है। खैर हमारे मेथड से तो हम मदर का भी और डॉटर का दोनों का एज निकाल लेंगे बड़ी आसानी से। सबसे पहले हम लोग अपने प्रेजेंट कंडीशन पे चलते हैं। प्रेजेंट कंडीशन कहता है कि मदर का एज बेटी से 3 गुना है, तो यहाँ पर हम लोग मदर का सॉल्व करेंगे, यहाँ पर हम लोग उसकी डॉटर का सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर क्या, सबसे पहले आप डॉटर का एज x ले लें, डॉटर का एज x ले लेंगे तो मदर का एज कितना हो जाएगा, इस हिसाब से 3x हो जाएगा। लेकिन जब हम उसको इक्वल टू में प्रेजेंट करेंगे, यानी इक्वल टू यानी कि बराबर, ये बराबर का साइन है, तो हम लोग उसकी मदर की तरफ 3 ना मल्टीप्लाई करके उसकी डॉटर की तरफ 3 मल्टीप्लाई करेंगे, सो दैट इट कैन बी बैलेंस्ड। इसको हमें बैलेंस करना है, तो बैलेंसिंग के लिए हमें वो 3 इधर रखना होगा। अब ये दोनों बराबर हो गए हैं, ठीक है। अब वो कहता है कि 12 years आफ्टर, यानी कि 12 साल बाद। तो जब हम लोग बाद की बात करेंगे तो हम 12 years को क्या करते हैं, ऐड कर देते हैं। अगो कहेंगे तो हम लोग 10 years उसमें माइनस कर देते हैं। फिलहाल हमारे को यहाँ पर क्या करना है, 12 ऐड करना है। तो 12 दोनों की एज, आज से 12 साल बाद दोनों की एज बढ़ेगी ना, 12 साल, तो हम दोनों में ऐड कर देंगे वो। तो 12 साल बाद क्या होगा, मदर की एज ट्वाइस हो जाएगी। इस टाइम हम लोग क्या करेंगे, सेकंड टाइम जब सॉल्व कर रहे हैं आप, तो मदर की तरफ 2 करेंगे ताकि फिर ये बैलेंस रहे, ताकि ये ट्वाइस यानी कि उसका दुगना दिखना भी चाहिए हमें। तो अब मैंने क्या किया, 2 यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दिया मदर साइड में। फर्स्ट टाइम हमने क्या किया था कि डॉटर के साइड में 3 मल्टीप्लाई किया था। आपको ये चीज बहुत ध्यान से देखनी है, यही ट्रिक है इस क्वेश्चन का। और सेकंड पार्ट में अब आप क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई कर लें, ओपन करने के बाद ऐसे आएगा, x को एक साइड ले लें, नंबर्स को एक साइड ले लें, तो आपकी वैल्यू निकल जाएगी, x की वैल्यू 12। अब आप देखेंगे x आपका क्या था, तो हमने डॉटर की एज x मानी थी और क्वेश्चन में क्या पूछा था, डॉटर की ही प्रेजेंट एज पूछी थी और x जो है वो प्रेजेंट एज ऑफ डॉटर है यहाँ पे। तो हमारा आंसर यहीं पे आ गया। क्या होता अगर यहाँ पे मदर का एज पूछा होता, अगर मदर का एज पूछा होता तो हम ज्यादा कुछ नहीं 3 से उसको मल्टीप्लाई कर लेते, तो वो आपका आ जाता 36, यानी मदर की एज प्रेजेंट में 36 है और डॉटर की कितनी है, 12 है, ठीक है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। इसी से थोड़ा सा रिलेटेड हमारे पास एक और क्वेश्चन है, आप इस क्वेश्चन को देखें, पहले क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे हम लोग और फिर जाएंगे इसको सॉल्व करने। क्वेश्चन कहता है द एवरेज एज ऑफ ए मैन एंड हिज डॉटर इज 34 years। अब ये एवरेज एज क्या है, हमने भाई फादर की एज देख ली, मदर की देख ली, डॉटर की देख ली, सारी एज देख ली। अब ये एवरेज एज का मतलब क्या होता है कि दो किसी भी एज को, यानी कि आपकी एज ले लो, मेरी एज ले लो, उसका अगर एवरेज निकालना है तो दोनों को ऐड करके हम 2 से डिवाइड करते हैं। ये औसत के क्वेश्चन में हम करते हैं। एवरेज एक और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है मैथमेटिक्स का। तो यहाँ पर भी क्या होगा कि उन दोनों का एवरेज, यानी फादर का और डॉटर का मिला करके जब 2 से डिवाइड करेंगे तो वो 34 आएगा। ये चीज आपको ध्यान से समझनी है। ये ना तो फादर की एज है और ना ही डॉटर की एज है, ये उनका एवरेज एज है। आगे बोलते हैं इफ द रिस्पेक्टिव रेशियो ऑफ देयर एजेस 4 years फ्रॉम नाउ इज 14:5, यानी कि 4 year फ्रॉम नाउ की बात कर रहे हैं, यानी कि आज से 4 साल बाद उनकी एज का जो रेशियो होगा वो 14:5 हो जाएगा। व्हाट इज द डॉटर्स प्रेजेंट एज, तो डॉटर का प्रेजेंट एज क्या है, ये वैसे ज्यादातर मिलता है हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। वो रेशियो में था, ये रेशियो में नहीं है, बस इतना ही डिफरेंट है। यहाँ पर रेशियो नहीं बन रहा लेकिन यहाँ रेशियो बन रहा है। चलो इसके साथ अब क्या करना है हम देखते हैं। सबसे पहले एवरेज एज हमें दे रखी है 34, यानी कि दोनों की मिला करके 2 से डिवाइड हुई है, वो एवरेज हो गया, औसत हो गया। तो हम टोटल मिला के निकाल लेते हैं। तो टोटल एज कितनी हो जाएगी दोनों की मिला करके 68। 34 और 34 आप दोनों ऐड कर लें तो ये फादर और डॉटर दोनों की एज मिला करके है, ठीक है। अब अगर आप फादर की एज x मान लेंगे, आपको एक की किसी भी एज आपको x माननी होगी, तो हम लोग यहाँ पर फादर की एज x मानेंगे, तो डॉटर की एज कितनी हो जाएगी 68 माइनस x, यानी कि दोनों की मिला के उतनी थी, तो हम एक की माइनस करेंगे 68 से, तो हमारे पास दूसरे की एज आ जाएगी। ये आपको बहुत ध्यान से समझना है ये इक्वेशन को कि x किसको माना हुआ है, ये इसकी वजह से हमारा आंसर गलत आ जाता है। ऑप्शंस में जो है वो यही वाला जो x आपने यहाँ फादर के लिए रखा है वो डॉटर के साथ रख करके सॉल्व किया होता है और आंसर जस्ट उल्टा होता है उसका, ठीक है। फादर की जगह डॉटर, डॉटर की जगह फादर, तो दोनों गलत आ जाते हैं। आपको ध्यान से करना है ये चीज।
फिर डॉटर की एज हमारे पास आ गई। अब हम लोग बनाएंगे इक्वेशन आज से 4 साल बाद, तो हम 4 साल दोनों में ऐड कर देंगे। ये देखो, ये फादर की एज हो गई, उसमें 4 ऐड किया। ये डॉटर की एज हमारी इतनी थी, उसमें आपने 4 ऐड कर दिया। यहाँ x मत लगा दीजिएगा, ये ईयर्स है, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों का जो रेशियो है वो कितना बन रहा है 4 साल बाद, 14:5 बन रहा है। तो हमने यहाँ पर इक्वेशन तैयार कर ली है। इक्वेशन तैयार होते ही हमारा 90% क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। अब आगे हमने कुछ नहीं कर रखा, बस खाली इसको क्रॉस मल्टीप्लाई किया है। इन नंबर को इसके साथ हम लोग प्लस कर लेंगे, आप ध्यान रखिए इसको। 68 + 4 कितना हो जाएगा 72, तो यहाँ 72 और ये -x यहाँ पर है वैसे का वैसा ही। यहाँ से हमने क्या किया, क्रॉस मल्टीप्लाई किया और हमारे पास आंसर आ गया x की वैल्यू 52। अब फिर से क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन में डॉटर की एज पूछी थी और हमने किसकी निकाल दी है, फादर की एज निकाल दी है। और डॉटर की एज क्या थी, 68 - x थी। तो हम यहाँ पर 68 - x यानी कि फादर की एज माइनस कर देंगे तो आंसर आ जाएगा 16 ईयर्स। मैं आपको फिर बताना चाहता हूँ, ये जो लास्ट पार्ट होता है, जो क्वेश्चन पूछते हैं ये लोग, वो कुछ भी हो सकता है। इट वेरीज, दे कैन आस्क दिस पॉइंट इन वेरियस वेज, ठीक है। अलग अलग तरीके से पूछे जाते हैं ये। आपको बस ये पकड़ना है, पहले आप उनकी एज निकाल लें। जब आप उनकी प्रेजेंट एज निकाल लेंगे तो आप उसकी 10 साल बाद, 20 साल पहले आप कुछ भी निकाल सकते हैं। तो प्रेजेंट एज आपको पहले निकालना होता है एज वाले क्वेश्चन में। ये चीज बहुत ध्यान से करने वाली है, ठीक है। दोनों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। ये एसएससी 2006 में पूछा गया है और ये 2008 बैंक पीओ में पूछा गया है। इसका ये मतलब नहीं है कि ये सिर्फ बैंक पीओ के एग्जाम में पूछा जाएगा या क्लर्क के एग्जाम में पूछा जाएगा। ये क्वेश्चन एसएससी में भी आ सकता है और आया भी हुआ है। नाम नंबर थोड़े थोड़े चेंज हो गए हैं, पैटर्न सेम है। एक और क्वेश्चन मैंने होमवर्क में आपको दिया है, पीसीएस 2009 में पूछा गया है, पब्लिक सिविल सर्विस के एग्जाम में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The age of a father 10 years ago was thrice the age of his son, यानी कि 10 साल पहले आज से जो फादर की एज है वो अपने बेटे की एज से 3 गुना थी। तो अब आप इसमें जो x रखेंगे, जो वैल्यू रखेंगे, वो आप लोग रखेंगे 10 साल पहले के हिसाब से, ठीक है। फिर कह रहा है आपको 10 years hence, यानी कि 10 years बाद में। अब ये देखिए, आप यहाँ पर hence लिखा हुआ है, अगो का मतलब पहले, hence का मतलब बाद में, बिफोर का पहले और आफ्टर का बाद में। ये सिर्फ हिंदी में समझने की जरूरत नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन में इसमें प्लस और माइनस आपको लगाना है। अगो में आपको माइनस लगाना है और हेंस में आपको ऐड करना है, प्लस लगाना है, ठीक है। तो 10 साल बाद जो फादर की एज है वो उसके बेटे की एज से ट्वाइस हो जाएगी। 10 years hence the father's age will be twice that of his son, यानी कि उसके सन से 2 गुना। तो द रेशियो ऑफ देयर प्रेजेंट एजेस इज, अब उनके प्रेजेंट एज का रेशियो क्या है। थोड़ा सा टफ है क्वेश्चन ये, मैं समझता हूँ। मैं आपकी थोड़ी सी मदद करता हूँ यहाँ पे। आपको क्या करना है, 10 ईयर्स पहले फादर की एज आप मान लें कुछ, और फिर बेटे की भी आप उसके हिसाब से निकालेंगे। 10 ईयर बाद में भी आप ऐसा ही करेंगे। तो आपके पास इक्वेशन बन गई है, उस इक्वेशन के हिसाब से आप x की वैल्यू निकालेंगे। किसी भी एक की वैल्यू निकलेगी तो आप दूसरे की बड़े आराम से निकाल लेंगे, ठीक है। उसके बाद आप क्या करेंगे, उन दोनों का एज जो निकला है, ये प्रेजेंट में पूछा गया है, हाँ प्रेजेंट में उसका रेशियो क्या है। तो आप क्या करेंगे, प्रेजेंट एज दोनों की निकाली और ऊपर नीचे रख करके उसको आप डिवाइड कर देंगे। फादर की पहले रखेंगे और आप सन की बाद में रखेंगे, यानी कि नीचे रखेंगे और डिवाइड कर देंगे। डिवाइड करके जो रेशियो में आएगा आंसर, यानी कि 2/3, 5/9, 14/2 ऐसे करके आएगा कुछ आंसर, तो वही आपका रेशियो होगा। उसको बिल्कुल आप काट के एज में ना बताएं, वो रेशियो में आएगा आंसर, ठीक है। तो अब चलते हैं हम लोग अपने अगले तरह के क्वेश्चंस की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन भी उतना ही आसान है जितना कि हमारे पहले के क्वेश्चन आसान थे, लेकिन ये इक्वली इंपॉर्टेंट भी है। आइए देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है। ए मैन्स प्रेजेंट एज इज 2/5 ऑफ द एज ऑफ हिज मदर, यानी कि आदमी का प्रेजेंट एज जो है वो 2/5 है, यानी कि 2/5 है अपनी मदर के एज का। यानी मदर को अगर हम लोग x मान लेते हैं तो उस आदमी की एज कितनी हो जाएगी, 2/5 x हो जाएगी, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। आफ्टर 8 years ही विल बी 1/2। ये 1/2 जो लिखा हुआ है, इसका मतलब 1.5 नहीं होता, 1/2 का मतलब है हाफ। जब कभी भी आपको 1 और हाफ के बीच में डैश डाला होगा तो आप समझ जाएंगे कि 1/2 की बात हो रही है, यानी कि हाफ की। He will be 1/2 of the age of his mother, यानी कि 8 साल बाद जो इस मैन की एज है वो कितनी हो जाएगी, वो 1/2 हो जाएगी, यानी कि आधी हो जाएगी उसके मदर के। फिर कहता है हाउ ओल्ड इज हिज मदर एट प्रेजेंट, यानी कि उसकी मदर का प्रेजेंट में एज क्या है। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया मदर के एज को x मान लेंगे तो मैंस का एज 2/5 x हो जाएगा, ठीक है। अब एक साइड में हम लोग मदर का लेके चलते हैं, एक साइड में हम लोग मैन का लेके चलते हैं। रेशियो वाले क्वेश्चन में अलग होता है और इस क्वेश्चन में अलग होता है जहां पे रेशियो ना हो, ठीक है। तो मदर का अगर x है तो मैन का कितना हो गया 2/5 x, तब जाके ये बराबर होंगे। यहाँ पे बराबर का साइन हमने लगा दिया है।
8 साल बाद, यानी कि दोनों के एज में 8 साल हम ऐड करेंगे, तो मैंने 8 साल दोनों में ऐड कर दिए हैं। जो उस आदमी का एज है वो एज अपनी मदर का आधा हो जाएगा। एक क्वेश्चन ऐसे ही आया था जब एजेस में ट्वाइस थ्राइस लिखा हुआ था, तो हमने क्या किया था, अगर मैन का एज ज़्यादा है तो मदर वाले एज में मल्टीप्लाई करेंगे, अगर मदर का एज ज़्यादा है तो मैन वाले में मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ पर सेम कंडीशन अप्लाई होगा। अब कह रहा है मैन का एज हाफ हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे बराबर का साइन है, हमें बराबर रखना है, इसलिए हम उसके अपोजिट यानी कि मदर के एज में हाफ से मल्टीप्लाई करेंगे। फिर आप इसको कैलकुलेट करेंगे, कैलकुलेट करने के बाद x की वैल्यू आ जाएगी 40। हमने x क्या माना था, मदर का एज माना था, यानी कि मदर का प्रेजेंट एज माना था, और वही क्वेश्चन में पूछा गया है, तो हमारा आंसर यहीं पे आ गया है। अगर यहाँ पर उस आदमी की एज पूछी जाती तो हम क्या करते, इसमें पुट कर देते, हम लोग इस वाले पे वैल्यू पुट कर देते हैं। आइए वैल्यू पुट करके देखते हैं। तो 2/5 इंटू 40 आया है तो 40 लिख देंगे, 5 1 जा 5 8 जा 40, 8 2 जा 16, यानी कि उस आदमी की एज कितनी निकल जाती, 16 ईयर्स निकल। अब हम चलते हैं अपने आज के आखिरी क्वेश्चन की तरफ। हमारा क्वेश्चन है द प्रेजेंट एजेस ऑफ 3 पर्सन्स आर इन प्रपोर्शन 4, 7 एंड 9, यानी 4:7:9। रेशियो वाले क्वेश्चन में x लगा देंगे आप तीनों में, मैं बता चुका हूँ। 8 years ago, यानी कि 8 साल पहले, द सम ऑफ देयर एजेस वॉज 56 ईयर्स, यानी कि उनके एज का जो सम था वो 56 ईयर्स था। वॉट इज द प्रेजेंट एज ऑफ द एल्डेस्ट वन, एल्डेस्ट यानी कि सबसे बड़ा है, इसमें यंगेस्ट भी आ सकता था, ठीक है, मिडिल वाले पर्सन का भी पूछा जा सकता था। फिलहाल हमसे एल्डेस्ट पूछा है तो हम एल्डेस्ट को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले उनके एज को हम लोग क्या मान लेते हैं, लेट एजेस बी 4x, 7x एंड 9x, ये मैं आपको बता चुका हूँ। अगर 8 साल में पहले की बात करूं तो 4x - 8 कर देंगे, 7x - 8 कर देंगे, यानी कि तीनों के एज में आप -8 लगा देंगे। उनका सम जो था वो 56 था, यानी इन तीनों को अगर मैं प्लस करूंगा तो 56 आना चाहिए। तो मैंने क्या किया, इन तीनों के एज को यहाँ पर मैंने देखिए ऐड कर लिया है, ठीक है। अब माइनस वाले को आप प्लस कर लेंगे, 8 + 8 + 8 24 यहाँ आ गया, साइन माइनस का लगेगा, और ये 4x, 7x और 9x को ऐड करेंगे तो 20x आ जाएगा, ठीक है। 56 उधर लिख दिया, 24 उधर जाके माइनस हुआ तो आपकी वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर, x की वैल्यू इस हिसाब से 4 आती है। अगर आपसे पूछा जाता सबसे छोटे वाले का, तो 4 × 4 कितना हो जाता, 16 हो जाता, यानी 16 ईयर्स आ जाता सबसे छोटे वाले का, यंगेस्ट वन का। मिडिल वाले का पूछते तो 7 × 4 यानी कि 28 ईयर्स, और हमसे क्या पूछा गया है, एल्डेस्ट, तो 9 × 4 कर देंगे तो आपका 36 ईयर्स जो है वो सबसे बड़े बंदे का एज निकल गया है। ये हमने देखे एजेस के क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाते हैं, लेकिन एजेस के क्वेश्चन भी 2 लेवल में होते हैं, यानी कि बेसिक लेवल और एक एडवांस लेवल। ये जो वीडियो था ये टोटल बेसिक लेवल क्वेश्चंस पर डिपेंड था। जो इसके एडवांस लेवल हैं वो हैं आपके लीनियर इक्वेशन इन 2 वेरिएबल, उसमें भी आपको एजेस के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपने 10th क्लास में देखा होगा लीनियर इक्वेशन में कि एजेस के क्वेश्चन पूछे गए हैं, उसमें 2 अलग अलग इक्वेशन बनाए जाते हैं और फिर अलग अलग मेथड से उसको सॉल्व करने के तरीके होते हैं। तो उसमें जो सबसे शॉर्टेस्ट तरीका है वो लेकर के आऊँगा मैं अपने अगले वीडियो में आप लोगों के लिए। तो आज के लिए अगर एजेस के क्वेश्चन आपको थोड़े टफ लगते हैं तो आप ये वीडियो 2 बार देखें, 3 बार देखें और अलग अलग क्वेश्चंस निकाल करके इनको करने की कोशिश करें। मैंने इसमें 2 क्वेश्चन आपको होमवर्क भी दिया हुआ है, तो आपको वो 2 क्वेश्चन भी सॉल्व करने हैं और कमेंट बॉक्स में आप उसका कमेंट कर देंगे आंसर, और मैं चेक कर लूँगा कि आपका आंसर सही है या फिर गलत है, और फिर उसको करने का तरीका मैं अगले वीडियो में आपको बता दूँगा। तो आज के लिए इतना ही। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।